हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, चर्चा करते हैं एचपी जेओ आईटी के एग्ज़ाम के बारे में। तो फ्रेंड्स, एचपी जेओ आईटी के स्क्रीनिंग एग्ज़ाम का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है और जो इसका जो अगला प्रोसेस चल रहा है वो है इसका टाइपिंग टेस्ट। और जो फ्रेंड्स टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाई नहीं हो सकेंगे वो फाइनल सिलेक्शन नहीं ले पाएंगे। तो कहीं ना कहीं आपको इसका जो टाइपिंग टेस्ट है उसको क्लियर करना होगा अगर आप फाइनल सिलेक्शन इसमें लेने चाहेंगे। और स्क्रीनिंग टेस्ट क्लियर करने के बाद टाइपिंग टेस्ट भी क्लियर करना होगा और उसके बाद आपका डीबी होगा और डीबी के बाद फाइनल सिलेक्शन होगी। तो आप टाइपिंग टेस्ट को अच्छी तरीके से तैयार करें और टाइपिंग टेस्ट को तैयार करते समय आप ज़्यादा से ज़्यादा इसके जो टेस्ट होते हैं, ठीक है, कंप्यूटर के ऊपर जो टेस्ट होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसके मॉक टेस्ट दीजिए। ठीक है, आप ज़्यादा से ज़्यादा इसके मॉक टेस्ट दीजिए कंप्यूटर पे ताकि आपकी जो स्पीड है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज़ हो सके। और स्पेशली एमएस वर्ड के ऊपर आप ज़्यादा से ज़्यादा इसके मॉक टेस्ट दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दोगे तो आपकी इसकी जो स्पीड इंक्रीज़ होगी। और कहीं ना कहीं मॉक टेस्ट देने से बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। कंप्यूटर के ऊपर मॉक टेस्ट देने से आपके जो मिस्टेक्स होती हैं मॉक टेस्ट में वो आपको पता चलेगा और आपने ज़्यादा से ज़्यादा टाइपिंग टेस्ट में मिस्टेक को कम करना है। और मिस्टेक्स को जितनी ज़्यादा आप कम करोगे उतना ही आपको बेनिफिट होगा। और आपने ज़्यादा से ज़्यादा अपनी स्पीड इंक्रीज़ करनी है। तो स्पीड इंक्रीज़ करने के लिए ज़रूरी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसके मॉक टेस्ट दोगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप मॉक टेस्ट जरूर दीजिए तभी आपकी स्पीड इंक्रीज़ होगी। और जैसा कि मैंने बताया कि इसके टाइपिंग टेस्ट शुरू हो चुके हैं तो आपके लिए समय जो है वो कम है और इस कम समय को आपने यूटिलाइज़ करना है ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दे करके और इसमें टाइपिंग टेस्ट को क्लियर करना है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपके बहुत सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट जरूर दीजिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।